is progress. Working together is success. The most awaited occasion for the lamp lighting and oath taking ceremony come near face of PhD Nursing 2023 batch. It is indeed a proud moment for all of us. I myself, Ms. Kevina, and my co-host, Ms. Shenka, Faculty Department of Nursing, wishing you a very good afternoon, dignity, and upholding the ethical standard. A word of hearty welcome is the sweetest of all the things in life. A smile that radiates love to all the people around make everyone happy. Now may I request Mrs. Manju Mathew to lay the welcome mat. On behalf of Madhav Gujri College of Nursing, I am Mrs. Manju Mathew, glad to stand here in front of you to welcome our honorable dignitaries, my colleagues and my dear students. It's my privilege to welcome our honorable director, Dr. Dilip Kumar Jaiswal sir, MGM Medical College and LSK Hospital, the person who support, guide and inspire for each and everything whenever we need. I welcome sir in his absence here. It's great honor to welcome a well-recognized and gracious personality of Madhav Gujri University, Honorable Vice Chancellor Dr. Sudipto Bose sir, in his absentia. I am extremely overwhelmed to take this opportunity to welcome our Honorable Register sir, Madhav Gujri University, Dr. Ichit Bharat sir, who is the backbone of our institution and staff with us for supporting and encouraging us. We are truly honored by your presence and excited to have you here. We welcome you, sir. It's given me immense pleasure to welcome a well-known and delicate person. I heartily welcome respected principal, College of Pharmacy and Allied Health Science, Dr. Saumitra Dev Roy sir, who is very adoring and affectionate and stood always. I am pleased to welcome a person with splendid and accomplished personality, respected principal, MGM JNM School of Nursing, Dr. M. Sardesh sir. We welcome you, sir. A privilege has been bestowed upon me to welcome our respected Dean cum Principal Dr. M. Chinna Devi Ma'am, Madhav Gujri College of Nursing, who is the base and stand as a pillar to maintain, patronize us for every moment. I welcome you, Ma'am. Faculty of Nursing, non-teaching faculty and all the students to this special event. Once again, I welcome everyone and thank you. On the rise, I request Mrs. Supriya Chaturvedi to honor our Register Sir, Madhav Gujri University, Dr. Ichit Bharat Sir. Dr. M. Chinna Devi Ma'am. Dignitaries on the dais for lighting the lamp.
kindly visit the table. Mata Gujari College of Nursing, Vice Principal, MGM Medical College, Principal, Mata Gujari College of Pharmacy, Principal, MGM GNM Nursing College, all the faculty members, students and staffs. आज हम oath taking ceremony और lamp lighting ceremony के लिए यहाँ पे आए हैं. आप लोग सभी ने नर्सिंग का कोर्स चुना है. मैं बार बार जब भी यहाँ आता हूँ नर्सिंग के प्रोग्राम में तो मैं बताता हूँ कि ये नर्सिंग का कोर्स बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि डॉक्टर्स 24/7 नहीं रहते. डॉक्टर्स प्रेस्क्राइब कर देते हैं, जो उसको डील करता है पेशेंट को 24/7 वो नर्सेस होती है. तो नर्सेस बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी ह्यूमन लाइफ को बचाने के लिए. तो हो सकता है कि आप में बहुत लोग ऐसे भी होंगे जो पापा मम्मी के प्रेशर से नर्सिंग का कोर्स ले लिया होंगे. क्या पापा मम्मी जयसवाल साहब को जानते होंगे तो एडमिशन करवा दिए होंगे. तो एडमिशन तो हो गया, लेकिन आपको इस कोर्स को रेस्पेक्ट करना है. इस कोर्स को बहुत ही डिसिप्लिन के साथ कंप्लीट करना है. इस कोर्स को बहुत ही रेस्पेक्टफुली, फैकल्टी को रेस्पेक्ट, अपने आप को इस कोर्स के लिए रेस्पेक्ट देना बहुत जरूरी है. क्योंकि आप अच्छे से इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे तभी आप किसी की जान को बचा सकते हैं. क्योंकि आप ऐसा कोई कोर्स नहीं कर रहे हैं जिससे कि ह्यूमन बीइंग को इफेक्ट ना हो. आप ऐसा कोर्स कर रहे हैं जिससे आप किसी की जान को बचाएंगे. तो आने वाला समय जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है. और जिस तरह से सभी डिस्ट्रिक्ट्स में नर्सिंग कॉलेजेस खुल रही हैं, खुल रहा है, तो आने वाले दिनों में कंपटीशन भी बहुत ज्यादा रहेगा. मैं बार बार बोलता हूं कि आपका नॉलेज आपको जॉब देगा. अभी हमारे यहां से फर्स्ट बैच जो बीएससी नर्सिंग पास की थी, आवाज बार बार चेंज, आपका नॉलेज आपको बाहर जॉब देगा. अभी हमारे यहां से जो फर्स्ट बैच बीएससी नर्सिंग पास की थी 100 स्टूडेंट्स, उसमें अराउंड 76 स्टूडेंट्स को हमने जॉब दे दिया एमजीएम मेडिकल कॉलेज किशनगंज में. लेकिन ये संभव हर एक साल नहीं है. हमारा एमजीएम मेडिकल कॉलेज में रिक्वायरमेंट ही 257 के अराउंड का है. इस बार जो जॉब मिला उसके बाद हमारा जो नर्सिंग स्टाफ हो गया है एमजीएम मेडिकल कॉलेज में वो 310 के अराउंड हो गया है. तो नेक्स्ट ईयर जो बीएससी स्टूडेंट पास करेंगे या जीएनएम स्टूडेंट पास करेंगे उनको हमें जॉब देने में इतनी आसानी नहीं रहेगी. बहुत सारी कठिनाइयां आएगी क्योंकि साल भर में कितने लोग कहीं दूसरे जगह शिफ्ट होंगे या कहीं छोड़ के जाएंगे, 25-30. तो आपका नॉलेज आपको जॉब दिलाएगा. तो नॉलेज के लिए आपको प्रॉपर अच्छे से ट्रेनिंग लेने की जरूरत है. आपके पास सफिशियंट नंबर ऑफ फैकल्टी मेंबर्स हैं जो आपको अच्छे से ट्रेनिंग दे सकते हैं. लेकिन फैकल्टी मेंबर ही सिर्फ आपको ट्रेनिंग दे ऐसा नहीं है, आपको भी उनको प्रॉपर रिस्पेक्ट देना है. तो इसलिए मैं ये बोल रहा हूं बार बार कि आप लोग जो जिस कोर्स को आपने लिया है उसको बहुत अच्छे से 4 साल अच्छे से इसको डिवोटिव की तरह एक सोच लेना है कि छुट्टी नहीं लेना है. बहुत लोग प्रेग्नेंट हो जाते हैं, मैं बार बार इस बात को बोल रहा हूँ, आज भी रिपीट करता हूँ, प्रेगनेंसी 1.5 से 2 साल तक आपके कोर्स से आपको बाहर कर देता है. तो इस कोर्स को जब आपने ले लिया है तो कितने ड्यूरेशन का ये कोर्स है उसको अच्छे से आप लोग करें. दूसरा, 2 मंथ के अंदर हम लोग नर्सिंग कॉलेज जो है न्यू बिल्डिंग में शिफ्ट कर देंगे. पूरा नर्सिंग कॉलेज का एक अपना विंग होगा जो बन के आप लोग देख भी रहे होंगे, तैयार हो रहा है. 2 से 3 महीने में वो तैयार हो जाएगा. तो पूरा नर्सिंग कॉलेज का एक सेपरेट विंग
दो महीने में बन के आप लोग के लिए तैयार हो जाएगा। स्टूडेंट्स हैं जो सेक्शन है उधर आप लोग के बगल वाला सेक्शन जो मेडिकल पीजी का है वो बीएससी नर्सिंग को मिल जाएगा दो महीने के अंदर। अभी जहाँ आप लोग लंच ब्रेकफास्ट डिनर करते हो वो जीएनएम का रहेगा और जो पीजी मेडिकल वाला जो था वो बीएससी नर्सिंग को शिफ्ट हो जाएगा। तो आपके पास सफिशियंट जो है बैठने के लिए मेस में भी जगह हो जाएगा। तो और भी जो है कुछ कुछ डिसीजन हम लोग ले रहे हैं कि आप लोग को बेटरमेंट बेटर जो है फैसिलिटीज दे सके। अभी आप लोग का हॉस्टल भी जो है बनना स्टार्ट होगा, एक दो महीने में बनना स्टार्ट हो जाएगा। नर्सिंग कॉलेज जहाँ बना है उसी के पीछे में आप लोग का सेपरेट नर्सिंग हॉस्टल बन जाएगा जिससे कि आप लोग की कनेक्टिविटी एकदम बगल में हो जाएगी। और आप लोगों को अभी जो मेडिकल गर्ल्स हॉस्टल वाले जो ई विंग में हैं आप लोग, तो वहाँ से आप लोग को फिर अपना एक साल के अंदर उसमें शिफ्ट कर दिया जाएगा। पोस्ट बेसिक बीएससी और एमएससी की भी पढ़ाई जो है हमारे यहाँ स्टार्ट हो गई है। 20 सीट पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का और 30 सीट्स एमएससी नर्सिंग का हमें परमिशन मिला है आईएनसी से। तो फर्दर भी जो बीएससी के बाद भी जो आप लोग कहीं आगे चाहते हैं एमएससी करना तो आप लोग यहाँ से भी कर सकते हैं। तो आज जो आप लैंप लाइटिंग करेंगे या ओथ टेकिंग लेंगे तो आपको ये सोचना है हम दूसरे के जीवन में भी लैंप लाइटिंग करें। दूसरे के जीवन में लैंप लाइटिंग लैंप जला के नहीं होगा, उसके जीवन को बचा के होगा। इसलिए आप लोग सभी से मेरा अनुरोध रहेगा कि किसी चक्कर में नहीं फंसें, किसी की बातों में ना आए और अच्छे से अपने ट्रेनिंग को कंप्लीट करें, खुद के लिए करें, ना तो प्रिंसिपल मैडम के लिए करें ना तो फैकल्टी मेंबर्स के लिए करें, क्योंकि आपका नॉलेज आपको जॉब दिलवाएगा। ये कभी भी दिमाग में नहीं रखें कि एमजीएम में ही हमें जॉब मिल जाएगा, क्योंकि मैंने बताया कि हमारी क्या मजबूरियां हैं। इस बार भी हमें 30-35 लेना था लेकिन प्रेशर बनते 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 सर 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 करते करते 75 तक पहुंच गया। तो लेकिन हर बार ये संभव नहीं। तो आप लोग सभी से फिर से एक बार जो आए हैं स्टूडेंट्स नए, बहुत लेट हो गया ऐसे पोस्ट टेकिंग सेरेमनी का, उनको वेलकम है। और जो पहले से यहाँ पे पढ़ रहे हैं उनको भी पूरा, मुझे पूरा उम्मीद है कि जो नए आए हैं उनको सपोर्ट करेंगे और अभी एक दो महीने में तो नए बैच भी आ जाएंगे। थैंक यू। माता गुजरी मेडिकल कॉलेज डॉक्टर असिताबा दे प्रोफेसर टू स्पीक अ फ्यू वर्ड्स। रेस्पेक्टेड रजिस्ट्रार डॉक्टर इच्छित भरत, प्रिंसिपल माता गुजरी कॉलेज ऑफ नर्सिंग, प्रिंसिपल फार्मेसी एंड अलाइड हेल्थ कॉलेज ऑफ अलाइड हेल्थ साइंसेज, प्रिंसिपल जीएनएम, रेस्पेक्टेड फैकल्टी मेंबर्स ऑफ मेडिकल कॉलेज, नर्सिंग कॉलेज एंड कॉलेज ऑफ अलाइड हेल्थ साइंसेज एंड माय डियर स्टूडेंट्स, दिस इज इंडीड अ वेरी मोमेंट ऑफ प्राइड दैट ऑल ऑफ यू हैव असेंबल्ड हियर फॉर दिस ओथ टेकिंग सेरेमनी। Last year, I probably was also here to attend this ceremony, and I always say that nursing is a very noble profession, and you stand as supporting pillars for the doctors as a profession. तो आप लोगों को जैसे इच्छित सर ने बताया कि आप लोगों को doctors के supporting pillars की तरह रहना है हमेशा patient care के लिए, है ना। और मैंने पिछली बार भी बोला था कि मेरे पापा को भी एक गॉलब्लैडर कैंसर का ऑपरेशन हुआ था एंड ही डिड नॉट हैव एनी पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशंस ओनली बिकॉज नर्सिंग केयर उनका बहुत अच्छा था। तो वो नर्सिंग केयर इस लेवल का होना चाहिए ताकि पेशेंट्स को पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशंस या पोस्ट ट्रीटमेंट कॉम्प्लिकेशंस कुछ ना हो। तो उस लेवल का नर्सिंग केयर हमेशा होना चाहिए। अभी डॉक्टर चित रजिस्ट्रार सर ये भी बोल रहे थे कि यहाँ पे रिसेंटली इंटरव्यू हुआ और आई वाज अ पार्ट ऑफ दैट इंटरव्यू पैनल एंड उसमें आई वाज रियली सरप्राइज्ड बाय सम ऑफ योर परफॉर्मेंस। आई मीन द बैच व्हिच हैज पास्ड आउट दे हैड परफॉर्म्ड एक्सेलेंटली वेल
इसीलिए आई वॉन्ट टू स्ट्रेस अपॉन द फैक्ट कि ये जो यहाँ पे ट्रेनिंग होती है, यू आर फॉर्चुनेट कि यहाँ पे इतने सारे फैकल्टी है और इतने अच्छे फैकल्टी है कि ट्रेनिंग उस लेवल पे होती है कि जो हम लोग पैनल में बैठ के मतलब वी वर रियली सरप्राइज और हम लोग मतलब आश्चर्य थे कि ऐसे आंसर्स आ रहे थे स्टूडेंट्स पे, तो वो वाला लेवल का ट्रेनिंग यहाँ पे होता है। एक मैं उसमें एक एग्जांपल ये भी देना चाहता हूँ कि उसमें मैंने एक कैंडिडेट से पूछा कि डू यू यूज़ फेस मास्क, तो कैंडिडेट ने बोला यस सर, तो फिर बोला कि अच्छा विच इज़ द मोस्ट कॉमन फेस मास्क दैट यू यूज़, तो कैंडिडेट ने बोला सर एलोवेरा। तो इसमें हमें सबको हंसी आई, सब लोगों ने बहुत हंसा उसमें, लेकिन इसमें फिर मैंने सोचा कि इसमें कैंडिडेट का गलती नहीं था, इसमें क्वेश्चन करने वाले का गलती था। हम लोग फैकल्टी ट्रेनिंग भी देते हैं हाउ टू फ्रेम क्वेश्चंस, हाउ टू टीच स्टूडेंट्स, तो उसमें व्हेन आई आस्क कि व्हाट टाइप ऑफ फेस मास्क डू यू यूज, और स्टूडेंट अगर बोलेगा कि एलोवेरा, तो उसमें गलती नहीं है एक्चुअली। आई शुड हैव आस्क्ड व्हाट काइंड ऑफ मेडिकल फेस मास्क डू यू यूज, है ना। तो दीज आर थिंग्स विच आर मे बी स्मॉल स्मॉल थिंग्स विच आर टू बी टॉट टू द स्टूडेंट्स, फैकल्टी हैज टू टेक केयर कि हम लोग कैसे स्टूडेंट्स को पढ़ाए। एंड आई एम श्योर कि यहाँ पे वो सब चीज़ों का ध्यान रखा जाता है और आप लोगों का उस लेवल का ट्रेनिंग यहाँ पे होता है। सो आई विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर फ्यूचर एंड आई होप दैट यू विल गेट द बेस्ट एंड यू विल अक्वायर द बेस्ट फ्रॉम दिस इंस्टीट्यूट। थैंक यू। Thank you, sir, for your words of appreciation. Now, I request respected Principal College of Pharmacy and Allied Health and Paramedical Sciences, Dr. Somendu Dev Roy, sir, for their speech. Respected Registrar sir, Mata Gujari University, Respected Principal Madam College of Nursing, Respected Principal GNM Nursing School, Respected Vice Principal Medical College, my dear colleagues and my dear students. You see, today all of us, we have gathered here for lamping a light, isn't it? It's a lamp lighting ceremony. So, let us not just make it a ceremony. आज जलाए लैंप और कल भूल गए, ये नहीं होना चाहिए। ये लैंप जो आज जलाएंगे, ये आपके अंदर जलते रहना चाहिए। जब तक ये लैंप व्हाट फॉर, लैंप टू सर्व, ये जब तक आपके अंदर सर्विस का ये जो लैंप जलता रहेगा, तब तक ही आप सोसाइटी को सर्व कर पाएंगे। ये लैंप अपने अंदर हमेशा जलाए रखना। इसके साथ ही जो दूसरा जरूरी चीज है, दैट इज रिस्पेक्टिंग योर प्रोफेशन। जैसे सर ने बोला, रजिस्ट्रार साहब ने बोला कि यू शुड रिस्पेक्ट योर प्रोफेशन। सो बीइंग अ स्टूडेंट, आप क्या कर सकते हैं रिस्पेक्ट दिखाने के लिए, अपने प्रोफेशन को रिस्पेक्ट देने के लिए? बीइंग अ स्टूडेंट, व्हाट्स योर ड्यूटी? टू स्टडी हार्ड। फिलहाल तो इतना ही करना है। जब आप पढ़ेंगे, जब आप सीखेंगे, तभी जाके आप सोसाइटी को आगे जाके सर्व कर पाएंगे। तो रिस्पेक्ट सिर्फ ऑन सर्विस नहीं होगा। बीइंग अ स्टूडेंट आल्सो यू शुड रिस्पेक्ट योर प्रोफेशन बाय स्टडीइंग हार्ड, ट्रेनिंग वेल, गेटिंग योरसेल्फ प्रिपेयर्ड फॉर द फ्यूचर। ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। थैंक यू ऑल एंड विश यू ऑल द बेस्ट। I now request the volunteers to kindly escort our honorable dignitaries on the dais back to their respective seats.
pledge myself to pass my life in purity, and to practice my profession faithfully. I will abstain from whatever is deleterious, unknowingly administer any harmful drug. I will do all in my power to maintain center of my profession and will not hold in confidence all personal matters committed to my keeping and all my family affairs in the practice of my calling with loyalty will I endeavor to aid the physician in his work and devote myself to the welfare of those committed to my care. Oh.
शुभम पुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं बलसंपदा शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभम पुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं बलसंपदा शुभम पुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं बलसंपदा. And Miss Lovely, BAC Nursing third year students. The beginning is the most important part of any work. We have new members with us who are going to begin their journey. Good evening, Namaskar. We are very delighted to have you all among us. Let me introduce myself. I am Priya Raj and myself, Lovely Datta, your host for this beautiful evening. We would extend our warmest welcome and good wishes to all the freshers on becoming the part of our family, Mata Gujri College of Nursing. जैसा कि आप सभी जानते ही हैं, आज हम सभी अपने नए साथियों का स्वागत करने के लिए यहाँ एकत्रित हुए हैं. बहुत-बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आप सभी का आज के इस इवेंट में. सागर से यूँ नदियाँ नहीं मिला करते, सागर से यूँ ही नदियाँ नहीं मिला करते, पत्थर को काट कर आगे बढ़ा करते हैं. चलो एक नया पथ निर्माण करते हैं, इस सफर की एक नई शुरुआत करते हैं, इस सफर की एक नई शुरुआत करते हैं. एंड लेट्स बी ऑल टुगेदर मेक दिस इवनिंग द बेस्ट इवनिंग. लेट्स द होल यूनिवर्सिटी शुड नो दैट वी आर हैविंग आवर फ्रेशर्स पार्टी टुडे. College life is that part of our life that we are going to live in our memories till we breathe. It is the place where we live our life to the fullest. Yes, Priya, you are right. Here we learn about life, and this life makes us stronger to fight our own battles. Dear audience, new beginnings are always exciting, isn't it? Isn't it? We are excited to see our freshers rock on the ramp and the stage is set. Once again, can we have a huge round of applause for our freshers? Now, it's time to bring thunder to this hall by your hooting. So without any further delay, we could start this beautiful evening with huge round of applause, everyone. Our first performance is all about culture and beauty of Maharashtra. So let's welcome Jaya and group to the stage.
तुम भी प्रिया? हाँ जरूर। एक बार सूफी डिसूजा नाम की एक लड़की थी और रोड पे। लेट्स वेलकम ऑल विद ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज। कौन आ गई? डॉक्टर डॉक्टर सिस्टर जूही को कुछ हो रहा है। जल्दी आइए डॉक्टर प्लीज जल्दी आइए। जल्दी आइए सिस्टर। आप लोग साइड आइए प्लीज। आप लोग बाहर जाइए। डॉक्टर को बुलाइए ना सिस्टर प्लीज। डॉक्टर कहाँ है? आप लोग हिम्मत रखिए। Constant attention by a good nurse may be just as important as a major operation by a surgeon. Now, next one, we all know very well the stage of growth and development. That is. But they will never forget how you made them feel.
what pays society. जिंदा है तू, दिखला दे जिंदा है तू, बाकी है तुझ में हौसला। तेरी जुनून की आगे अंबर पदा ही मांगे, करता दे तू जो फैसला। उनकी तकदीर तो क्या, टूटी शमशीरें तो क्या, टूटी शमशीरों से ही ऐ शाम बड़ी दीपानी, धीरे धीरे
आँखें खुली हो या
नंबर 12, नंबर 13, नंबर 15, नंबर 17, नंबर 18, नंबर 19 एंड नंबर 21. सो यू आर क्वालिफाइड फॉर राउंड 2. कांग्रेचुलेशंस.
1 minute. Thank you.
प्रिटेंड यू आर अ सब्जी वाला भैया. Yeah.
role model and why? लाइफ में तुम्हारा रोल मॉडल कौन है या आइडियल कौन है और क्यों? आपका क्वेश्चन ये है, व्हाट मेक्स यू स्टैंड आउट फ्रॉम अदर पार्टिसिपेंट्स इन दिस कंपटीशन? आप मतलब ये पांच जो कंटेस्टेंट, आप अलग क्यों है? हमको फर्स्टली लगा था कि हम सेलेक्ट हो जाएंगे वो 10 कंटेस्टेंट में, बट मेरा नाम आकर के हम पीछे चले गए, बट फिर भी हम आए, इट मीन्स हम कुछ आगे जा सकते हैं। फर्स्ट आई थैंक यू ऑल फॉर टेकिंग द टाइम टू नो मी। नाउ आई एम हियर टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। माई नेम इज न्यासा एंड आई एम फर्स्ट ईयर स्टूडेंट बीएससी नर्सिंग फ्रॉम आपका नाम? गुड इवनिंग एवरी वन। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। माई नेम इज पार्वती कुमारी, स्टूडेंट ऑफ सेकेंड सेमेस्टर बीएससी नर्सिंग। When you are taking the oath, what have you taken the oath?
whatever the family problems come in front of me, I will not शुभ नामे जा